सो हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल संगम। सो गाइस, आज वीडियो हम बात करूँगा Vivo T3 Lite 5G फ़ोन। गाइस आप भी अपने फ़ोन गाइस रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं या फिर चेंज कैसे कर पाएंगे। तो गाइस वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कैसे आप भी अपने फ़ोन गाइस रिंगटोन सेटिंग को यूज कर पाएंगे। जैसे कि गाइस आप अपना अगर मनपसंद गाना को भी लगाना चाहते हैं तो उसको भी लगा सकते हैं आप। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताता हूँ कैसे आप अपने फ़ोन गाइस रिंगटोन लगा पाएंगे। तो सबसे पहले गाइस आप अपने सेटिंग में चले जाइएगा। गाइस देख सकते हैं सेटिंग हमारी यहाँ पे है। गाइस सेटिंग में आने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके भी फ़ोन में खुल के आ जाएगा। तो गाइस यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा जो कि यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, साउंड एंड वाइब्रेशन का। तो सिंपली साउंड एंड वाइब्रेशन वाले पे हमें प्रेस करना है। जस्ट आप यहाँ पे प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके का इंटरफेस हमारे फ़ोन में एक बार फिर से खुल के आ जाएगा। गाइस तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे जो दिख रहा है रिंगटोन हमें लगाना है तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाए, देख सकते हैं सिम 1 इनकमिंग कॉल रिंगटोन का। तो यहाँ पे देख इस पर सिंपली यहाँ से प्रेस करना है। सिम 1 सिम 2 में आप लगा लीजिएगा, जिसमें भी लगाना चाहते हैं। मैं अपनो सिम 1 में लगा के आपको बताता हूँ। तो सिम 1 पे प्रेस करना है। जस्ट आप यहाँ पे प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके का आपके फ़ोन में जितना भी मतलब कि रिंगटोन है सब यहाँ पे शो हो जाएगा। आप चाहें तो इसको भी, फिलहाल मेरे में ये वाला लगा है, आप ऐसे करके गाइस आप चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं। कोई भी यहाँ से इतना लगा सकते हैं या फिर अपने मनपसंद गाने को लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे ऊपर दिया होगा कस्टम रिंगटोन का। तो सिंपली इस कस्टम रिंगटोन वाले पे प्रेस करना है। जस्ट आप यहाँ पे प्रेस करेंगे तो कुछ इस तरीके का देख सकते हैं, यहाँ पे म्यूजिक में आपके आ जाएगा जो आप गाना डाउनलोड किए रहेंगे। तो यहाँ से आप सिंपली यहाँ से प्रेस कर देंगे तो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएगा। तो गाइस ऐसे करके आप भी अपने फ़ोन गाइस रिंगटोन लगा सकते हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आई वीडियो को भी लाइक के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय गाइस।